सैयदे बुल्दे आदम खैरुल अनाम, उस पे लाखों दुरूद उस पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم فيفعلون ما يؤمرون، صدق الله العظيم. हज़रात उलमाए किराम और मेरे मोहतरम दीनी और ईमानी भाइयों, मैं इससे पहले मुतअद्दिद मरतबा आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। ये लॉकडाउन की मुद्दत जो गुजरी, मैं इस मुद्दत में हाजिर नहीं हो सका, ये मेरे लिए ख़ुद बड़ी सआदत की बात है कि हज़रत मौलाना अबू ज़फ़र हसन साहब नदवी दामत बरकातुहु के हुक्म की तामील हमारे लिए सआदत है। उनका जो गहरा ताल्लुक है दारुल उलूम से और हज़रत मौलाना मोहम्मद राबे हसनी साहब से और हम तमाम लोगों से, वो हमारे लिए बाइस सआदत भी है, बाइस शुक्र भी है। और अल्लाह का फ़ज़ल है कि इस नस्बत से यहाँ बार बार हाज़िरी होती है। अभी जो हालात गुज़रे हैं दुनिया में और हम इस मुल्क में भी उन हालात से दो चार हुए, और उससे बढ़कर मैं ये समझता हूँ कि जो कुछ इस वक्त हो रहा है मुसलमान इलाक़ों में, मुसलमान बस्तियों में, देहातों में और शहरों में, वो इंतहाई काबिले फ़िक्र है। जिस तरह हमारा ईमान ख़तरे में है और ये शरीयत इस्लामिया ख़तरे में है, और इस मुल्क में जिस तरह प्लानिंग की जा रही है मुसलमानों को इस्लाम से काटने की, यकीनन ये हम सब के लिए बहुत ही काबिले फ़िक्र है, काबिले तशवीश है। लेकिन मैं एक बात आपसे साफ कहना चाहता हूँ कि ये सारी चीज़ें एक तरफ, ये सारी तदबीरें एक तरफ, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़ल अगर शामिल हाल हो, अल्लाह की मदद शामिल हाल हो, तो किसी किस्म की भी तदबीर हो, कैसे ही तरीक़े अख्तियार किए जाएँ, कैसे ही वसाइल अख्तियार किए जाएँ, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने, सच्ची बात यह है कि इस्लाम को बिटने के लिए पैदा ही नहीं किया, इस्लाम को रहना है, क़यामत तक रहेगा। लेकिन मसला हमारा और आपका है, हम मुसलमान कहलाते हैं, मुसलमान हम समझे जाते हैं, और हमारे वजूद और बका का ये सबसे बड़ा जरिया है कि ये इस्लाम की नस्बत अल्लाह ने हमको अता की है। लेकिन मेरे भाइयों, अगर हमने ये नस्बत मजबूत न की और अपना ताल्लुक कुरान मजीद से मजबूत न किया, तो याद रखिए कि फिर हमें कोई बचा नहीं सकता। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे वजूद बका का जो सबसे बड़ा जरिया बयान फरमाया है, वो यही है कि हम ईमान से अपने आप को वाबस्ता करें,
قرآن مجید سے اپنے آپ کو وابستہ کریں, قرآن مجید کی تعلیمات سے اپنے آپ کو وابستہ کریں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہدایات سے اپنے آپ کو وابستہ کریں. لیکن عجیب بات ہے, سب کچھ گزرنے کے بعد, ہر طرح کے حالات آنے کے باوجود, آج اگر ہم اپنا جائزہ لیں, ہم اپنی بستیوں میں جا کر دیکھیں, اور مجھے اس کا سابقہ پڑتا ہے, مختلف صوبوں میں اور شہروں میں میں جاتا ہوں اور دیکھتا ہوں, انتہائی افسوس کی جو بات ہے, جو سب سے بڑھ کر خطرے کی بات ہے, اور میں ہر جگہ یہ بات عرض کرتا ہوں کہ یہ خطرہ ہمیں کسی طاقت سے نہیں ہے, یہ خطرہ ہمیں کسی پلاننگ سے نہیں ہے, یہ خطرہ ہمیں کسی حکومت سے نہیں ہے, کسی پارٹی سے نہیں ہے, یہ خطرہ ہمیں کسی فرد سے نہیں ہے, یہ خطرہ خود ہمیں اپنی ذات سے ہے, یہ خطرہ ہمیں اپنے سماج سے ہے, اپنے معاشرے سے ہے, اپنی زندگی سے ہمیں خطرہ ہے. اگر اپنے اندر پہ تبدیلی ہم نے پیدا نہ کی اور اپنے آپ کو ہم نے نہ بدلا, اور وہ جو ہم نے زندگی اختیار کی تھی, اپنے منمانی زندگی اور دنیا والی زندگی, مادی زندگی جس میں ہمارے سامنے نہ آخرت کی جواب دہی کا کوئی احساس تھا, نہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونے کا کوئی قیام تھا, تو یاد رکھیے کہ یہ چیز سب سے بڑھ کر ہمارے لیے خطرے کی ہے. ہمیں کسی قسم کا کسی سے کوئی خطرہ نہیں. میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں آج کے ماحول میں, آج کے ان حالات میں, میں آپ سے یہ صاف صاف کہتا ہوں کہ دو بنیادی باتیں ہیں, دو بنیادی باتیں ہیں, اگر ہم نے ان پر توجہ کی, اس کے مطابق اپنی زندگی کے اندر ہم نے بدلنے کی فکریں پیدا کی اور اس کے لیے تدبیریں کی, اور ہم نے اس کے لیے جو ہمارے سامنے اسباب ہیں وہ اسباب اختیار کیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں, تو اللہ تعالیٰ ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا. اس ملک میں اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے اپنے بندے پیدا کیے, ایسے برگزیدہ بندے پیدا کیے, ایسے اللہ والے پیدا کیے کہ جن کی آہ سحرگاہی سے اور ان کی شہادت کے خون کی نمی سے آج بھی یہ زمین نم ہے, آج بھی ان کی وہ برکتیں موجود ہیں آج کی ان فضاؤں میں, چاہے کیسے ہی ان فضاؤں کو خراب کیا جائے اور اس میں کیسی چیزیں داخل کر دی جائیں, لیکن جو بنیادیں ان اللہ کے نیک بندوں نے یہاں ڈالی تھی, اللہ کا شکر ہے اس کے اثرات آج بھی قائم ہیں, لیکن اس پر بڑی ذمہ داری خود ہمارے اوپر عائد ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے بڑوں کی قبروں کو نور سے بھر دے. ہمارے ان بزرگوں نے, ہمارے ان اسلاف نے جب جب بھی وہ خطرات محسوس کیے انہوں نے قربانیاں دی, وہ میدان عمل میں آ گئے, گویا کہ سر سے کفن باندھ کر سامنے آ گئے, اور انہوں نے وہ تدبیریں کی جن کی ضرورت تھی, اور ان کو ان تدبیروں کے نتیجے میں اور جہاں فشانیوں کے نتیجے میں اللہ کا شکر ہے آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کا شکر ہے کہ مسجدیں آج بھی یہاں قائم ہیں, اذانیں دی جا رہی ہیں, نمازیں ادا کی جا رہی ہیں, اور یہ ساری سہولتیں کسی درجے میں ہمیں حاصل ہیں. یہاں مدرسے ہیں, یہاں پر قرآن کی تعلیم دی جاتی ہے. ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ آپ کو روک دیا جائے, آپ مدرسے بند کر دیجیے, آپ مسجدیں مسوار کر دیجیے, آپ اذانیں ختم کر دیجیے, آپ مسلمان آپ کے نام ہیں کب تک رہیں گے, آپ اپنے ناموں کو بدل دیجیے, آپ مسلمان نہیں رہ سکتے. اللہ کا شکر ہے ابھی ہم ان حالات سے دو چار نہیں ہیں, یقیناً کوششیں کی جا رہی ہیں, لیکن میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو دائرہ اختیار دیا ہے, ہم جو کچھ کر سکتے ہیں, اگر ہم نے اس سے فائدہ نہ اٹھایا, اگر اپنی زندگی ہم نے اس کو دیکھ کر زیادہ آگے بڑھ کر ہم نے اسلام کے مطابق نہ بنائی, اپنی زندگی کو نمونے کا نہ بنایا, تو یاد رکھیے جو دائرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے یہ خطرہ ہے کہ دائرہ اور تنگ سے تنگ تر نہ ہوتا چلا جائے. آج ہم مسجدوں میں نمازیں پڑھ سکتے ہیں, آج ہم مدرسوں میں تعلیم دے سکتے ہیں, آج ہم یہاں جمع ہو کر دین کی باتیں کہہ سکتے ہیں, کوئی کھل کر ہمیں روکنے والا نہیں ہے, لیکن اللہ وہ دن نہ لائے کہ یہاں بیٹھنا مشکل ہو جائے, مسجدوں میں نمازوں کا ادا کرنا مشکل ہو جائے, مدرسوں کا باقی رہنا مشکل ہو جائے. آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جو موقع دیا ہے ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے, ہمیں اس کو محسوس کرنا چاہیے کہ اللہ کا فضل ہے, ہم جتنا اس سے فائدہ اٹھائیں گے, ہم جتنا اس کو آگے بڑھائیں گے, یہ دائرہ وسیع سے وسیع تر ہوگا.
और हमारे लिए वजूद बका का यही तन्हा एक रास्ता है कि अपने ईमान को बाकी रखने के लिए हम अपना जायजा लें, अपनी जिंदगी को हम देखें कि आखिर हम किस वक्त की तरफ जा रहे हैं, हमारे अंदर कौन सी खराबियां हैं, हमारा समाज किस वक्त किस रुख की तरफ जा रहा है, और इन हालात में हमें जिस तरह बेदारी का सबूत देना चाहिए था और जिस तरह हमारी मस्जिदें आबाद होनी चाहिए, जिस तरह हमारी जिंदगियों में एक तब्दीली नजर आनी चाहिए, चाहे वो हम बाजारों में हो, चाहे हम सफरों में हो, चाहे हम ऑफिसों में हो, चाहे हम सड़कों पर चल रहे हो, लेकिन देखने वाला देखे तो ये महसूस करे कि ईमान वाला है, एक मुसलमान है, अल्लाह के नबी का मानने वाला है, इसके अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक अखलाक का नमूना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का एक अक्स नजर आता है, देखने वाला देख कर महसूस करे तो ये ऐसे नबी का मानने वाला है जिसकी जिंदगी नमूने की जिंदगी इंसानियत के लिए जो आला तरीन नमूना हो सकता है, उस जिंदगी के वह हामिल नबी के उम्मत में है, हमारी जिंदगी ऐसा नमूना होती और देखते तो देख कर लोगों को महसूस होता कि ये ऐसे इंसान है, इनको देख कर सही इंसानियत नजर आती है, इंसानियत का पैगाम मिलता है, इंसानियत का जौहर उनकी जिंदगी से हमें हासिल होता है, ये अगर हम तय करते। और अफसोस की बात ये है कि जो आज हमारी गफलत की जिंदगी है कहीं से ही महसूस नहीं होता कि हमने अपने अंदर बदलाव का कोई इरादा किया हो, हमें बार बार ठोका गया, हमें बार बार खंगाला गया, हमें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आजमाइश की कसौटी पर बार बार परखा गया, और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में कई जगह ये बात फरमाई है कि हम अल्लाह तबारक व तआला कहता है कुरान मजीद में कि हम दुनिया में आजमाते हैं और इसलिए आजमाते हैं ताकि देखें उनकी जिंदगी का रुख क्या होता है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में फरमाता है कि हम दुनिया में इनको आजमाते वाला रोजी कम न हो मिन अल अजाब अल अदना दून अल अजाब अल अकबर लअल्लहुम यरजिऊन, कि आखिरत के बड़े अजाब से पहले हम दुनिया की मुसीबतों में डालते हैं, आजमाइशों में डालते हैं, इसलिए डालते हैं ताकि उनके अंदर तौबा का मादा पैदा हो, अल्लाह के रुजू करने का जज्बा पैदा हो, कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बार बार ऐलान है ज़हर अल फसाद फिल बर वल बहर बिमा कसब अयदी नास लियुज़ीकहुम बअद अल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम जो खुशकी और तली में जो बिगाड़ फैल गया है, ये लोगों की करतूतों का नतीजा है, जो हमारी बुराइयां हैं, हमारी बदामालियां हैं, हमारे अखलाक की खराबियां हैं, और अल्लाह तबारक व तआला से हमें जो ताल्लुक होना चाहिए, उसकी दास से जो मोहब्बत होनी चाहिए, उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें जिस तरह से इश्क होना चाहिए कि आपकी अदाओं को देख कर आपके तरीकों को सुनकर हम हर कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हो। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में ये बात फरमाई है ला तुकद्दिमू बैना यदै अल्लाहि व रसूली, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे बढ़ने की कोशिश मत करो, तुम्हें जो निजाम दिया गया वो तरीक़े जिंदगी दिया गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तुम्हें ईमान दिया, जो तुम्हें अकीदा दिया, जो तुम्हें आमाल की ताकत दी और तुम्हें जो रूहानियत दी, तुम्हारे दिल के अंदर जो अल्लाह ने ईमान की रोशनी अता फरमाई, उसके बारे में सोचो किस हद तक तुमने उसको बाकी रखा, तुम्हारे बुजुर्गों ने, तुम्हारे असलाफ ने किस कुर्बानियों के साथ तुम तक वो दीन पहुंचाया, इसके नतीजे में अल्लाह का शुक्र है कि ये सिलसिला जारी है, लेकिन अभी हमारी जिम्मेदारी है, हमारी आने वाली नस्लें खतरे में है, ये बच्चे, ये मासूम बच्चे खतरे में है, मैं आपसे क्या कहूँ, आज स्कूलों और कॉलेजों में और यूनिवर्सिटियों में जो कुछ सिखाया जा रहा है, जो कुछ पढ़ाया जा रहा है, वहाँ जो निसाब तैयार किया गया है, जो निजाम तालीम तैयार किया गया है, वो काफी है हमें इस्लाम से दूर करने के लिए। आप जाकर देखिए, अभी कल की बात है, एक इस्लामी यूनिवर्सिटी के जानने वाले, वहाँ काम करने वाले मुझसे आकर कहा तो बच्चों का हाल ये है यहाँ के और बच्चियों का, एक बच्चे से पूछा गया तो बताओ तुम्हारे नबी कहाँ पैदा हुए, तो कहता है तो मुझे ये लगता है शायद वो काशी में पैदा हुए, नबी का नाम मालूम नहीं, मदीने तैयबा जो हमारे लिए दिल की धड़कन है, इससे हमारी मोहब्बतें वाबस्ता है,
हैं, हमारी आने वाली नस्लें खुदा ना खास्ता अगर मदीने के नाम से वाकिफ नहीं, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम नामी से वाकिफ नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से वाकिफ नहीं, अज़वाज मुतहरा से वाकिफ नहीं, आपकी साहबजादियों से वाकिफ नहीं, तो याद रखिए हमारा ईमान खतरे में है, आने वाली नस्लें खतरे में है, हमारे बड़ों ने हमारी हिफाजत की, लेकिन आज हम जिस डगर पर हैं वो डगर हमें कहां ले जा रही है, हमारी आने वाली नस्लें उसके नतीजे में कौन सा रुख अख्तियार करने वाली है। अगर मेरे दोस्तों मेरे भाइयों हमने इसका जायजा न लिया, मैं साफ कहता हूँ कि पहली बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आने वाली नस्लों की अगर खुदा न खास्ता हमने फिक्र न की, हमने उनको जहन्नम के रास्ते पर डाला, हमें सिर्फ ये फिक्र रही कि हमें कहाँ से कमा कर ला कर देंगे, और उससे आगे बढ़कर मैं कहता हूँ कि ये भी फिक्र नहीं है, हमें सिर्फ ये फिक्र है कि हमारा बेटा एक इज्जत वाला जाहिरी तौर पर ऐसा इंसान बन जाए कि हम फख्र कर सके, हम डॉक्टर बना दें, हम इंजीनियर बना दें, हम किसी बड़ी पोस्ट पर पहुंचा दें, हम लंदन भेज दें, हम स्विट्जरलैंड भेज दें, लेकिन उसके बाद क्या होगा, वो जाने के बाद दादा वहाँ जाकर दादा ऐज थे और यहाँ बूढ़े माँ बाप अपने घरों में वो अपने आखिरी लम्हात से गुजर रहे हो, और कोई ना हो उनकी खबरगिरी करने वाला हो, और कोई ना हो वो आखिरी वक्त में उनको कलमे की तलकीन कर सके, और ऐसे वाकयात पेश आए, मैं जानता हूँ कि वो अपने घरों में मर गए, कोई पुरसान हाल नहीं, लोग आए और जब लाशें सोने लगी तो मालूम हुआ कि वो बीमार हुए, कोई उनका पुरसान हाल नहीं था, उन्होंने दम तोड़ दिया और उसके बाद उनकी लाशें सोने लगी, तब जाकर कहीं पता चला कि वो भी दुनिया से रुखसत हो चुके, तो उनकी जायदादें क्या काम आई, तो उनके बच्चे जिनको उन्होंने तालीम दी वो आखिर उनके क्या काम आए। आज का ये जो कल्चर है, ये मगरबी कल्चर, उसने हमको तबाही के रास्ते पर ले जाके खड़ा कर दिया, हम ऐसी भूख पर खड़े हैं कि अगर आज भी हम बेदार न हुए, अगर आज भी अपनी तब्दीली के हमने इरादे न किए, तो याद रखिए कि हमें गढ़े में गिरने से कोई बचा नहीं सकता, हम दुनिया में भी तबाह होंगे और आखिरत की जो तबाही है वो हमारा मुकद्दर बनेगी। तो पहली बात मैं कहना चाहता हूँ, आप यहाँ से तय करके जाइए, हमें आने वाली नस्लों की फिक्र करनी है। मैंने कुरान मजीद की जो आयत पढ़ी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम वअहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नासु वल हिजारा, ईमान वालों बचाओ अपने आप को और अपने घर वालों को उस जहन्नम की आग से जिसका ईंधन लोग है, जिसका ईंधन लोग है और पत्थर है। ये इंसानी जो जिस्म नजर आ रहा है, कल ये जहन्नम का ईंधन होगा, पत्थर भी ईंधन होगा और ये जिस्म भी जलेगा और ईंधन होगा। वक़ूदुहा अन्नासु वल हिजारा अलैहा मलाइकतुन ग़िलाज़ुन शिदादुन ला यअसूना अल्लाह मा अमरहुम, और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐसे फरिश्ते मुतय्यन होंगे, ऐसे सख्त गिर फरिश्ते, ऐसे सख्त मिजाज फरिश्ते, जो किसी मरहले में भी नाफरमानी करने वाले नहीं होंगे, उनको तरस नहीं आएगा और वो अजाब पर मुतय्यन होंगे। ला यअसूना अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलूना मा युमरून, उनसे जो कहा जाएगा वो करते चले जाएंगे। अल्लाह ताला हमें और आपको, हमारी आने वाली नस्लों को जहन्नम की उस आग से बचाए। लेकिन मैं आपसे क्या कहूँ, आज हमने उनको जिस तालीम के रास्ते पर डाला, आज उनके लिए हमने जो निजाम तय किया, आज हम जिस तरह गफलत के साथ आसानी से छोड़ देते हैं, हमारी बच्चियां जा रही हैं जॉब पर जा रही हैं, वो जाकर कहीं कॉलेज में तालीम हासिल कर रही हैं, वहाँ यूनिवर्सिटियों में वो हॉस्टल्स में रह रही हैं, वहाँ के नौजवानों ने जो वाकयात मुझे बताए, उसके बाद क्या ईमान बाकी रहेगा, क्या इज्जतें बाकी रहेंगी, और उसके बाद क्या हम इज्जत के साथ इस दुनिया में बाकी रह सकेंगे, अपने ईमान के साथ बाकी रह सकेंगे। इसलिए मैं आपसे ये बात साफ कहता हूँ, आप यहाँ के पैगाम लेकर जाइए, ये मदरसे ये पैगाम देते हैं, ये तालीमी इदारे और ये मस्जिदें और ये मीनारों से जो अजानों की सदाएं बुलंद होती हैं, ये हमें पैगाम देती हैं कि अगर अपने बच्चों की हमने फिक्र न की, हमने उनको छोड़ दिया वो किधर जा रहे हैं, हमने उनके दीन तालीम का इंतजाम न किया, वो बच्चे हमारे स्कूलों में जाते हैं, कॉलेजों में जाते हैं, यूनिवर्सिटियों में जाते हैं, बच्चियाँ जाती हैं और वहाँ हॉस्टल्स में रहती हैं, अगर उनके लिए हमने दीनी तालीम का अलग से कोई इंतजाम न किया, उनके ईमान की हिफाजत की तदबीर न की, तो याद रखिए उनको कोई बचा नहीं।
नहीं सकता। आजकल जो आंकड़े आते हैं और आज सोशल मीडिया में जो बातें आप भी देखते होंगे, लेकिन ऐसे हम बेहिश हो गए। आज हमारे अंदर गफलत की तहे ऐसी हमारे दिमाग पर चढ़ गई कि जरा भी हमारे अंदर उसका एहसास बाकी नहीं रहा कि आखिर हम कौन से रास्ते पर जा रहे। अगर दुनिया ने कोई हमारे छोटे बच्चे को पकड़े और ले जाकर आग में डालने लगे, हमारी चीखें निकल जाएंगी, हम हाथ पकड़ लेंगे। ये नहीं हो सकता। ये कैसे हो सकता है? हमारे बच्चे को कोई आग में डाल दे, हमारी बच्ची को कोई आग में डाल दे और हम उनको, आज की अपनी नस्लों को, अपने बच्चों को और बच्चियों को हम आग के दहाने पर ले जाकर खड़ा कर रहे हैं और धक्का देने वाले उनको धक्का देने के लिए तैयार है, लेकिन हम पर जरा इसका एहसास नहीं, जरा भी हमें इसका ख्याल नहीं कि हम किस तरह अपने बच्चों को आग से बचाएं, दोजख की आग से बचाएं, जहन्नम की आग से बचाएं। उससे सख्त कोई आग नहीं हो सकती, कोई अजाब नहीं हो सकता। उस अजाब के अगर खुदा ना खास्ता हमारे अंदर डर पैदा ना हो, अपने बच्चों को साथ के बाहर में डाल दिया तो मेरे भाइयों कोई हमको बचा नहीं सकता। तो सबसे पहली बात ये है, सबसे पहली बात ये है कि हमें अपनी नस्लों की फिक्र करनी है। ये मदरसे इसीलिए कायम किए जाते हैं, यहाँ बच्चों को इसीलिए तालीम दी जाती है। और वो बच्चे जो कॉलेजों स्कूलों में जाते हैं, मैं ये नहीं कहता कि ठीक है आप कॉलेजों से ना निकालिए, मैं तो यहाँ तक कह सकता था कि अगर ईमान खतरे में है तो हमारी इज्जत भाड़ में जाए, हमारा अगर हमें दो वक्त की रोटी ना मिले ना मिले। लेकिन खुदा ना खास्ता अगर हमारे बच्चों का ईमान जाता हो तो ऐसे स्कूलों पर खाक डालते हैं, ऐसे कॉलेजों में अपने बच्चों का नहीं भेज सकते। लेकिन अगर आप भेज रहे हैं तो फर्ज है आप पर, लाजिम है आप पर, एक एक बच्चा और बच्ची, वो छोटा हो या बड़ा हो, छोटी हो या बड़ी हो, आप उनके लिए दीनी तालीम का इंतजाम कीजिए। आप उनके लिए ऐसे कोचिंग सेंटर्स बनाइए, उनकी तालीम के ऐसे इदारे बनाइए जहाँ एक घंटा दो घंटा वो आए और आकर दीन सीखे, अपने नबी का नाम सीखे, अपने नबी की मोहब्बत उनके दिलों के अंदर पैदा की जाए। ये सबसे पहला हम पर फर्ज मनसबी है जो आयद होता है। और अगर खुदा ना खास्ता हमने इसका एहतमाम न किया तो याद रखिए जमीन हमारे नीचे से सरक रही है। और अगर हम ऐसे ही बेखौफ रहे और गफलत में रहे और ये समझते रहे कि हमेशा हिफाजत हुई है, ये मुल्क बड़े बड़े अल्लाह के वलियों का मुल्क है, हमेशा ईमान रहेगा, तो याद रखिए आपके सामने मिसाल अंदलुस की है, आपके सामने मिसाल स्पेन की है, जहाँ बड़े बड़े औलिया अल्लाह पैदा हुए, बड़े बड़े मुसन्निफीन पैदा हुए जिनकी किताबें आज भी निसाब दर्श में शामिल हैं, बड़े बड़े इमाम कुर्तुबी जैसे आदमी, इमाम शातिबी जिनकी किताबें आज निसाब दर्श में है। लेकिन याद रखिए जब वहाँ पर दावत से गफलत बढ़ती गई, ईमान की हिफाजत का इंतजाम नहीं किया गया, आपस के झगड़े खड़े हो गए, तो वहाँ कोई भी ईमान को बचा नहीं सका। और वह वक्त आया तो लोगों को समंदरों में ढकेल दिया गया, उनको आग लगा दी गई और एक वक्त तमाम मुसलमानों को तहतेक कर दिया गया, 5 लाख मुसलमानों को एक वक्त में जिंदा जला दिया गया। अल्लाह तबारक व तआला बड़ा गैरतमंद है, बड़ा गयूर है, उसको कोई परवाह नहीं होती। अगर उसके दीन की परवाह नहीं होगी, उसकी शरीयत की परवाह नहीं होगी, उसके निजाम की परवाह नहीं होगी, वो अमानत जो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हमें दी है, हमें उस अमानत की परवाह नहीं होगी। तो याद रखिए अल्लाह को हमारी कोई परवाह नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला हमें देगा, अल्लाह हमारी हिफाजत करेगा, अल्लाह का वादा है। लेकिन उसके लिए कोई ठग बन जाए, उसके लिए कोई अपनी जगह से तैयार ना हो खड़ा होने के लिए, उसके लिए कोई हिम्मत ना हो, कोई हौसला ना हो, कोई उमंग ना हो, तो याद रखिए कि कभी भी फिर अल्लाह की मदद नहीं होती। अल्लाह की मदद उसके साथ होती है, एक कदम बढ़ाए। हदीस में आता है अल्लाह की तरफ से ये बात कही जाती है, तुम एक कदम बढ़ाओ हम 2 कदम बढ़ाएंगे, अगर तुम चल कर आओगे तो हम दौड़ कर आएंगे। लेकिन अल्लाह की मदद मेहनत करने वालों के साथ होती है, कदम बढ़ाने वालों के साथ होती है। तो पहली बात ये है, आप यहाँ से अपनी दिल की गिरह में लिख लीजिए, ये बात तय करके जाइए हमने बच्चों की फिक्र करनी है, आने वाली नस्लों की फिक्र करनी है, उनको दीनी तालीम से आरास्ता करना है। मैं नहीं कहता आप 100% बच्चों और बच्चियों को मदरसे में भेज दीजिए, ये मुमकिन नहीं है, लेकिन मैं ये कहता हूँ फर्ज है कि आपका एक एक बच्चा गोया की पूरी आबादी के 100% बच्चे और बच्चियाँ दीनी तालीम से आरास्ता हो, तो जरूरी दीनी तालीम है। 1 घंटे के लिए, 2 घंटे के लिए सबाही मकातिब, मसाई मकातिब कायम हो, मतलब ये जो हमारी मस्जिदें हैं, एक एक मस्जिद में मकातिब कायम हो और आकर वहाँ तालीम हासिल करें, ये हम पर फर्ज है। अगर ये इंशाअल्लाह हमने कोशिश कर ली
तो आप देखेंगे कि इसके कैसे नतीजे निकलते हैं। और दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ, वो वक्त की बड़ी जरूरत है, और आप याद रखिए, अगर ये दूसरा काम हमने न किया, ये दूसरा काम अगर हमने न किया और इसी तरह हमने तवज्जो न की और इसी तरह गफलत के साथ हम जिंदगी गुजारते रहे, तो हम याद रखिए कि हम दायरा बनाकर कहीं पर रह नहीं सकते। आप कोई एक मकान बना लीजिए, एक दायरा खींच लीजिए, एक किला बना लीजिए और अंदर चले जाइए, और आप ये समझिए कैसे ही आंधी आ जाए, कैसे ही तूफान आ जाए, कैसे ही सैलाब आ जाए, सुनामी आ जाए, लेकिन हम महफूज रहेंगे। तो याद रखिए ऐसा मुमकिन नहीं है। आप अगर ये समझते हैं कि आप कहीं कुएं में महफूज रह जाएंगे, जब सैलाब आएगा तो उस कुएं में भी पानी जाएगा, घर में भी पानी जाएगा, किले में भी वो तूफान दाखिल होगा। आप अगर ये समझते हैं कि उस तूफान से आप महफूज रहेंगे, तो आप महफूज नहीं रह सकते। इस वक्त जो हमारे सामने हालात है, जो हमारे बरादर वतन है, इस वक्त जो तूफान वहां से खड़ा किया जा रहा है, मैं नहीं कहता कि तूफान चल चुका, लेकिन मैं कहता हूँ कि तूफान खड़ा किया जा रहा है, उसकी तैयारी की जा रही है। हम पर ये जिम्मेदारी है कि हम उसको रोकने की कोशिश करें। और ये तूफान कैसे रुकेगा? ये तूफान उसका रुकेगा कि जिस तरह तूफान खड़ा किया जा रहा है, जिस तरह गलत फहमियां पैदा की जा रही हैं, जिस तरह दिमागों को खराब किया जा रहा है, और जिस तरह सोशल मीडिया ही नहीं बल्कि प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, हर तरह से इस वक्त जो मुसलमानों के खिलाफ और इस्लाम के खिलाफ जहर बका जा रहा है और जहर बोला जा रहा है और जहर दिमागों में डाला जा रहा है, अच्छे अच्छे लोग उनके जहन साफ थे, आज उनके जहन खराब हो रहे हैं। इसका इलाज क्या है? इस तूफान का इलाज क्या है? मैं आपसे साफ कहता हूँ, उसके दो इलाज हैं। पहला इलाज खुद आपका अमल है, आपका तर्ज जिंदगी है। वो क्या तर्ज जिंदगी है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो जिंदगी का तरीका बताया, हमें जो जिंदगी का रास्ता दिया, इसमें अकायद भी है और इबादात भी है। देखो उसके साथ साथ उसमें मामलात है, उसमें मुआशरत है, उसमें आपस के रवाबित है, उसमें जिंदगी गुजारने के तमाम तरीके हैं, उसमें अखलाक का वो आला निजाम है। इससे बढ़कर कौन सा निजाम दुनिया पेश कर सकती है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी एक ऐसा नमूना है जिसको खुद कुरान मजीद में कहा गया, वलकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात में बेहतरीन नमूना है। नमूना मक्के की जिंदगी में है, नमूना मदीने की जिंदगी में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताने वाले, आपको शहीद करने का जिन्होंने इरादा किया और उसके लिए उन्होंने पूरी तदबीरें की, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को सताने वाले, मदीने तैयबा पर बार बार हमला करने वाले, मदीने की ईंट से ईंट बजाने का उन्होंने इरादा किया। ग़ज़वा खंदक के मौके पर आप जानते हैं, उसको ग़ज़वा अहज़ाब भी कहा जाता है, कि पूरे अतराफ के लोग उमड़ पड़े, सारे कबाइल एक हो गए कि मुसलमानों को खत्म करना है। लेकिन उसके बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब मक्का फतह हुआ वो सारे दुश्मन आपके सामने थे, आप उनके साथ जो सलूक किया वो अखलाक की आला मिसाल और आखिरी मिसाल है। इससे बढ़कर कौन मिसाल पेश कर सकता है? आपने फरमाया, ला तस्लीम अलैकुम अल्यौम, जाओ तुम पर कोई दारोगीर नहीं, तुम सब आजाद हो। आपको शहीद करने के लिए आया, आपने उससे फरमाया, तुम जब आपको काबू हो गया और तलवार आपके हाथ में आ गई, फरमाया कलमा पढ़ लो, मुसलमान हो जाओ। उसने कहा मुसलमान होना नहीं चाहते, आपने ये हरगिज नहीं किया। क्या फरमाते कि तुम मुसलमान अगर नहीं होना चाहते तो मैं कत्ल कर दिया जाएगा। अभी मैं बता देता हूँ, तुम मेरी जान लेने के लिए आए, मुझे तुम शहीद करने के लिए आए, अब तुम यहाँ से जा नहीं सकते। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो आला अखलाक, हजारों हजारों जाने कुर्बान हो, सारी इंसानियत कुर्बान हो, अखलाक के सारे नमूने कुर्बान हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कोई बात नहीं, तुम चले जाओ, तुम्हें हम माफ करते हैं, और उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़ दिया। ये अखलाक के नमूने हैं। लेकिन आज हमारी जिंदगी कैसी है, हमारे अखलाक के हालात क्या है, आप सब जानते हैं। कोई हमें आंखें आंखें उठाकर देख ले, घूर कर देख ले, तिरछी निगाहों से देख ले, हम गोली मारने के लिए तैयार हो जाते हैं। कोई हमें जरा सा हमें दुख दे दे, जरा सा भी हमें सताए, हम सारे वो असबाब अख्तियार कर लेते हैं आखिरी हद तक, उससे बढ़कर कोई तसव्वुर नहीं हो सकता। कितने आप देखिए अदालतों में जाइए, कितने मुकदमात हैं आपस में, जो झगड़े हैं, लड़ाइयां हैं। आखिर ये हमारी जो जिंदगी है, ये कौन
कैसी जिंदगी है। मैं आपसे साफ कहता हूँ, सबसे बढ़कर जो नमूना हो सकता है वो हमारी जिंदगी का है, हमारे अखलाक का है, इस्लाम के निजाम हयात का है। हमें उस पर तवज्जो देने की जरूरत है। आप मुसलमान महलों में जाइए, आपको इस्लाम की तस्वीर नजर नहीं आएगी। आपको वहाँ झगड़े नजर आएंगे, आपको वहाँ जहालत नजर आएगी, आपको वहाँ पर गंदगी नजर आएगी, आपको कूड़ा कूड़े के ढेर नजर आएंगे। इस्लाम हमें क्या कहता है? इस्लाम तो वो है जिसने इल्म का सबसे पहले चर्चा किया। इस्लाम तो वो है कि जिसने ये बात कही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जबान मुबारक से, आपस के झगड़े दीन को मोम देते हैं। इस तरह उस तुरे से सर के बाल साफ कर दिए जाए, उसके बाद झगड़े किए जाए, उसके बाद बात बात पर लड़ाई की जाए और आपकी जान लेने के लिए आमादा हो जाए और मुकदमे बाजी करे। मेरे भाइयों, ये इस्लाम की तस्वीर है। इसी के साथ साथ आप देखिए, मैं देखता हूँ मुसलमान इलाकों में आप जाइए तो आपको जगह जगह कूड़ों के ढेर नजर आएंगे, गंदगियां नजर आएंगी और साफ लगेगा कि ये मुसलमानों के इलाके में हम आ गए। ये ऐसा इलाका नजर नहीं आता जहाँ हमारे बरादर में वतन बैठे। अजीब बात है, बिल्कुल बात उलट गई कि आप ऐसे इलाके में जाइए यहाँ बरादर में वतन रहते हैं, आपको सफाई नजर आएगी, आपको वहाँ पर कहीं गंदगियां नजर नहीं आएंगी। आप मुसलमानों के इलाके में जाइए, आपको गंदगियां नजर आएंगी। मेरे भाई, गैर गैर इस्लामी बात है। इस बात को अच्छी तरह समझ लीजिए। हदीस में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक फरमाया कि इमातुल अज़ा अली तरीक सदका, के रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटा देना ये सदका है। अब कोई गंदगी डाले, कोई कूड़ा करकट डाले, कोई पत्थर फेंके, कोई कांटे डाल दे रास्ते में, याद रखिये ये खालिस गैर इस्लामी तरीका है। अगर रास्ते में तकलीफ दे चीज डाल देना सदका, हटा देना सदका है। इसी तरह कोई आदमी तकलीफ दे चीज रास्ते में डाल दे, ये तो बड़े गुनाह की बात है। इसलिए मैं आपसे साफ कहता हूँ कि अपनी जिंदगी को हमें बेहतर बनाने की जरूरत है, अपने अखलाक को बेहतर बनाने की जरूरत है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने जा बजा हमें इसकी तलकीन फरमाई। इस बात को याद रखिए, इस तरह अकीदा अकीदा तौहीद का यह हमारे लिए बुनियादी हैसियत रखता है। अगर तौहीद का अकीदा ना हो, अल्लाह की जात पर यकीन ना हो और पूरी तरह से ये एतमाद ना हो कि सब कुछ अल्लाह करता है। अला लहुल खल्क वल अमर, कान खोल कर सुन लो, उसी का काम है पैदा करना, उसी का काम है दुनिया का निजाम चलाना। ये तौहीद का अकीदा है। उसके बाद रिसालत का अकीदा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, कोई शरीयत नहीं आएगी। अगर कोई ये कहता है कि हम नबी हैं, हम पर वही आती है, तो झूठा है, कज़्ज़ाब है। उसकी बात अगर कोई मानता है तो वो झूठा है। अगर कोई अपने आप को ही समझता है कि मैं महदी हूँ, आजकल ये फितने इस दौर में इस कदर तेजी के साथ चल रहे हैं, कोई अपने को खुदा बताए, कोई अपने को नबी बताए, कोई अपने को महदी बताए, ये सारी बातें खुराफात हैं और ये सारी वो गुमराहियों के रास्ते हैं। अगर खुदा ना खासता कोई इसमें अपने आप को इस पर डालता है तो गुमराही के रास्ते पर जाता है। उसी के साथ साथ हमें तरीका जिंदगी दिया गया, हमारे अखलाक संवारे गए, हमें हक बताया गया। माँ बाप का हक क्या है, और फिर भाई का हक क्या है, बीवी का हक क्या है, शोहर का हक क्या है। आज हालत क्या है हमारी, हमें ना माँ बाप का ख्याल, वो बूढ़े हैं, कमजोर हैं, हम अपने दोस्तों में मगन हैं, हमें जरा भी ख्याल नहीं कि किस तरह हमें उनकी खिदमत करनी चाहिए। बाप को जन्नत का कीमती दरवाजा कहा गया और माँ के कदमों के नीचे जन्नत बताई गई। और इसी तरह औरतों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हुकूक दिए, हमें उनका इल्म होना चाहिए। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को हुक्म दिया गया, मर्दों को हुक्म दिया वआशिरूहुन्न बिल मारूफ। कुरान मजीद में अल्लाह ने बात कही वआशिरूहुन्न बिल मारूफ, मर्दों तुम्हें औरतों के साथ अच्छा बर्ताव करना चाहिए। और आप याद रखिए, कुरान मजीद में औरतों को ये कहीं नहीं कहा गया कि तुम्हें मर्दों के साथ अच्छा बर्ताव करना चाहिए। ये बुनियादी जिम्मेदारी बेहतर बर्ताव करने की ये मर्दों के जिम्मे है कि औरतों के साथ अच्छा बर्ताव करें, उनके हक को समझें। इसी के साथ हमें पड़ोसी का हक बताया गया। हदीस में आता है कि जब तक के आदमी पड़ोसी के साथ बेहतर सलूक न करे वो ईमान वाला नहीं हो सकता। उसके बाद हम अपने को ईमान वाला समझें। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने ईमान हमें दिया और मुसलमान घरों में पैदा किया, अल्लाह का एहसान है ये। लेकिन एहसान का शुक्र क्या है कि हम उस ईमान के तकाजों को समझें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान के जो तकाजे हमें बताए, हम उन तकाजों को समझें, अपनी जिंदगी उसके मुताबिक बनाने की कोशिश करें। पड़ोसियों का हक बताया गया और मैं आपसे साफ कहता हूँ कि जो हक बताया गया उसमें कोई फर्क नहीं किया गया, वो पड़ोसी मुसलमान हो या पड़ोसी मुसलमान ना।
हो, कोई भी इंसान हो, दुनिया में बसने वाले तमाम के तमाम इंसान एक माँ बाप की औलाद है। कुल्लुकुम मिन आदम, तो आदम खुलक मिन तुराब, तुम सबको एक बाप आदम से पैदा किया गया और आदम को मट्टी से पैदा किया गया। और अल्लाह ने साफ कुरान मजीद में कहा कि किसी को कोई किसी पर बर्तरी नहीं, इन अकरमकुम इंदल्लाह अत्काकुम, तुमने सबसे इज्जत वाला वो है जो सबसे डर कर सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला हो। तो किसी आदमी को अरबी पर, काले को गोरे पर, गोरे को काले पर कोई बर्तरी नहीं, बर्तरी अगर है तकवे की बुनियाद पर है। इसलिए मेरे भाइयों, वो कोई भी इंसान हो वो हमारा भाई है, वो किसी मजहब का हो, वो किसी कबीले का हो, वो किसी जाति का हो, वो किसी खानदान का हो, वो हमारा भाई है। और हम पर जिम्मेदारी है कि अगर भूखा है तो हम उसको खाना खिलाएं, अगर जरूरतमंद है तो हम उसकी मदद करें, अगर वो बीमार है तो हम उसकी इयादत करने के लिए जाएं और उसकी जरूरत में उसके काम आए। हदीस में आता है, ये हदीस कुदसी है, अल्लाह कयामत में फरमाएगा, अल्लाह कयामत में फरमाएगा, अरे मेरे बंदे मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना नहीं खिलाया। बंदा कहेगा, ये अल्लाह तो रब्बुल आलमीन है, सारे खजाने तेरी कुदरत में, तेरे तुझे क्या जरूरत है खाने की। अल्लाह फरमाएगा, मेरा फला बंदा भूखा था, अगर तू उसको खाना खिलाता तो मुझे उसके पास पाता। आप और कीजिए, यहाँ ये नहीं कहा गया कि मेरा फला ईमान वाला बंदा भूखा था, बल्कि ये कहा गया मेरा फला बंदा भूखा था। और बंदे अल्लाह के सब है, वो मुसलमान हो वो भी अल्लाह के बंदे, मुसलमान ना हो वो हिंदू हो या सिख हो या ईसाई हो, वो किसी मजहब के मानने वाले, सब अल्लाह के बंदे। और उनकी हमारे ऊपर जिम्मेदारी है, हम उनका ख्याल रखें, हम उनके काम आए, हम उनके साथ ज्यादती ना करें, हम किसी को न सताएं। आप क्या मिसालें पेश कर सकते हैं, जो मिसाल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश की। आप जानते हैं एक जमाना था, मक्का मुकर्रमा से आपको निकाला गया और उसके बाद वहाँ पर अहद पड़ा और लोग सब परेशानी के शिकार हुए और दाने दाने को तरस गए। आप जानते हैं क्या हुआ उसके बाद, वही दुश्मन जिन्होंने मदीने पर चढ़ाई की, वही दुश्मन जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक शहीद किए, वही दुश्मन जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जख्मी किया, लहूलुहान किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनका दुख देखा ना गया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 500 दीनार, दिरहम की बात मैं नहीं कहता, और जो दीनार था वो सोने का होता था, और एक दीनार हजारों में आज अगर कोई खरीदे तो हजारों में एक दीनार मिलेगा। आपने 500 दीनार इकट्ठे किए और इकट्ठा करने के बाद मक्का मुकर्रमा भेजा, अपने दुश्मनों के पास भेजा। और आप ये भी गौर कीजिए, आप चाहते कि हजरत अब्बास के पास भेज देते, वो आपके चचा थे, मुसलमान भी थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो 500 दिरहम अबू सुफियान के पास भेजे, और इसलिए भेजे ताकि वहाँ रिलीफ का काम हो सके और जरूरतमंदों के लोग काम आ सके। ये हमारे सामने नमूना है। लोग पूछते भी हैं कि हम क्यों खिदमत करें, क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मुबारक उसवा, आपका ये मुबारक नमूना हमारे लिए नमूना नहीं है? आपकी पूरी जिंदगी नमूना, मक्के का दौर भी नमूना और मदीना तैयबा का दौर भी नमूना, आपकी जिंदगी का एक एक हर्फ और एक एक नुक्ता और एक एक जुजिया, एक छोटा से छोटा आपका अमल बड़ी से बड़ी इबादतों पर भारी है। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, ये हमारा तर्ज जिंदगी है। उसके साथ साथ एक बात मैं और जोड़ता हूँ अपने भाइयों को, ताकि मैं बता सकूँ, और हमारे वो भाई जो हमारे बरादरान वतन इसी मुल्क के रहने वाले हैं, और शायद वो गलत फहमियों का शिकार है या उनको शिकार बनाया जा रहा है, या हमारा मीडिया जो जहर उगलता है, गलत बातें पेश करता है, बात का बतंगड़ बनाता है, हमारी ये भी जिम्मेदारी है कि हम सही बात लोगों तक पहुँचाएं, सही लिटरेचर लोगों तक पहुँचाएं, कि हमारी जो पैगाम इंसानियत की तहरीक है, हमारी क्या तहरीक है। सच्ची बात यह है कि पैगम्बरों का काम है। एक मौके पर हजरत मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह ने बारादरी के इजलास में ये बात कही, तो बार बार लोगों ने कहा कि मौलाना का पैगाम इंसानियत का काम और ये मौलाना की तहरीक। तो हजरत मौलाना ने फरमाया कि मेरी इस तहरीक की निस्बत मेरी तरफ न की जाए, इस तहरीक की निस्बत अल्लाह के पैगम्बरों की तरफ की जाए, तो बरकतें उतरेंगी। तो वाकया ये है कि ये काम हकीकत में पैगम्बरों का काम है। आप लोगों की खिदमत कीजिए, आप लोगों का जहन साफ कीजिए, और ये पैगाम इंसानियत का जो लिटरेचर है, मैं अली मियां साहब
साहब की किताबें आप अपने भाइयों तक पहुंचाइए ताकि लोग मालूम करें, उनको अंदाजा हो इस्लाम क्या चाहता है, हम क्या चाहते हैं, इस्लाम किन अखलाक की तालीम देता है, कैसी मोहब्बत सिखाता है, कैसी इंसानियत सिखाता है। ये मेरे भाइयों ये हम पर बड़ी जिम्मेदारी है, ये दो काम है। अगर हमने इंशाअल्लाह ये दो काम कर लिए, हम साफ कहते हैं, हम वादा कर सकते हैं आपसे यहाँ इस खाना खुदा के सामने बैठ कर, और अगर इसके खिलाफ हो आप मेरे गिरेबान पकड़ सकते हैं। अगर आप ये दो काम कर लिए दुनिया की कोई ताकत ना आपको मिटा सकती है, बल्कि मैं ये समझता हूँ आप दुनिया की जरूरत है, आप इंसानियत की जरूरत है, आप मोहब्बत की जरूरत है। और इस तरीके को आदमी जब सामने रखेगा तो कोई भी ऐसे इंसान को मिटा नहीं सकता तो इन जरूरतों को पूरा करने वाला हो। लेकिन मेरे दोस्तों उसके लिए हमें साबित करना पड़ेगा, हमको बताना पड़ेगा, हमको दिखाना पड़ेगा कि हम क्या हैं, वो तालीमात क्या हैं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दी, और जिसके नतीजे में आज अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ईमान दिया और सारी दुनिया में वो पैगाम चला। इसके पैगाम के नतीजे में मैं आपसे क्या कहूँ, इस वक्त दुनिया में जो तमद्दुन है तो वाकया ये है कि इस्लाम ने जो पैगाम दिया था मोहब्बत और इंसानियत का, उन बुनियादों पर यह तमद्दुन की बुनियादें कायम हुई। पर आज भी अगर दुनिया इज्जत के साथ रहना चाहती है और वो इस दुनिया को लोग दुनिया को जन्नत बनाना चाहते हैं तो उनके लिए अब भी वही एक रास्ता है, वो रास्ता इंसानियत और मोहब्बत का रास्ता है। और इस्लाम ने हमें वो रास्ता दिया। हमारे पास अगर देखा जाए तो ऐसा कीमती जौहर है, वो अमानत है जो किताबों के अंदर मौजूद है। काश के वो हमारे सीनों में आकर हमारी जिंदगी से छमकती, हमारी जिंदगी से वो पैगाम दूसरों के सामने जाता, लोग हमारी शादी ब्याह से हमें पहचानते, हमारे ऑफिसों में हमें देखते तो पहचानते। ईमान वाला है ये रिश्वत नहीं ले सकता, ये धोखा नहीं दे सकता, ये गलत निगाह नहीं उठा सकता, ये किसी पर गलत तरीके से उसके साथ मामला नहीं कर सकता, किसी को नहीं सता सकता। उसके सामने जो पैगाम है वो अल्लाह के नबी का पैगाम, अल मुस्लिमुन सलमन नासु मिन लिसानी व यदी, सही मुसलमान वो है, सही मुसलमान वो है। ये फरमाया है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जिसकी जबान से और जिसके हाथ से तमाम लोग महफूज हो, जिसका ये पैगाम हो, जिसका ये तरीका हो, मेरे भाइयों उसका जरूरत है कि दुनिया को हम समझाएं और हम ये बताएं। ये उसी वक्त होगा हम अपनी हम अपने हर तरीके जिंदगी में इस्लाम को फॉलो करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन अखलाकी तालीमात को फॉलो करें, तो यकीनन इससे एक नमूना लोगों के सामने जाएगा। आखिर में मैं क्या कहूँ, हम शादी ब्याह के मौके पर सब फरामोश कर देते हैं कि हमें कैसा तरीका लोगों के सामने पेश करना चाहिए, कितने लोग परेशान हैं, कितने लोग भूखे हैं, कितनी बच्चियां जिनकी शादियां नहीं हुई, और कितने ऐसे लोग हैं कि जाने ओया के दम दम पर हैं, आखिरी मरहले पर हैं, जान उनकी निकलने वाली, उनके पास खाने को नहीं, उनके पास पहनने को नहीं। पर हमारा हाल ये है कि जब शादी करने पर आते हैं तो झूठी इज्जत की खातिर लाखों लाख नहीं करोड़ों करोड़ रुपए हम खर्च करते हैं, इसकी कतई इजाजत नहीं, और जिसके नतीजे में हम बेबरकती का शिकार होते हैं। हदीस में आता है आज़म निकाह बरकतन ऐसरहुन, तो सबसे बाबरकत निकाह वो है जिसमें सबसे कम खर्च किया जाए। और आज हम सूदी कर्ज लेकर लोन लेकर हम वलीमा करें सुन्नत के नाम पर और हराम काम करें, मेरे भाइयों उसके बाद ना हमारे वलीमे में बरकत है, ना हमारे निकाह में बरकत है, ना हमारी जिंदगी में बरकत है। जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही कि जो सूद लेता और देता है उस पर खुदा की फिटकार है, उस पर खुदा की लानत है। अगर उसके बाद हम सूद लेते हैं या देते हैं और गलत काम करते हैं तो मेरे दोस्तों कभी भी हमारे कामों में बरकत नहीं हो सकती। आज का ये जलसा हकीकत इस पैगाम के लिए है, अपनी जिंदगी का हम जायजा लें, हम अपना मुहासबा करें, हमारे घर में खवातीन मुहासबा करें। आप ये तय करके जाएं, यहाँ से जाने के बाद हरगिज ऐसा नहीं होगा कि जलसा खत्म हो गया, हमारा काम खत्म हो गया। मैं तो अक्सर कहता हूँ कि जलसे खत्म होते हैं और काम का आगाज होता है। आप ये तय करके जाइए, आप अपने घरों में इन बातों का मुजाकरा करेंगे, अपने घरों में दीनी माहौल पैदा करेंगे, अपने बच्चों की अकीदे की फिक्र करेंगे, उनके ईमान की फिक्र करेंगे, उसकी बका का इंतजाम करेंगे। उसके साथ साथ हमारे अंदर जो खुराफात हैं, जो रस्में हैं, हम उनसे तौबा करके जाएंगे, अपने घरों में उनका मुजाकरा करेंगे और ये तय करके जाएंगे हमारी शादियां शादी होंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमूने हर जगह है। आपने ऐसा वलीमा भी फरमाया कि सहाबा से आपने फरमाया भाई अपना अपना खाना लेकर आ जाना, कल हमारा वलीमा है। सहाबा अपना खाना लेकर आ गए,
साथ मिलके खा लिया गया, हो गया वलीमा। हमने वलीमे को ही मुसीबत बना दिया। और सुन्नत के नाम पर हम ऐसे ऐसे खुराफात बार मरतबा करते हैं जिसकी शरीयत में कहीं से इजाजत नहीं। इन तमाम बातों से तौबा करके सही इस्लामी जिंदगी अख्तियार करने का हम अज़्म लेकर जाएं और ये तय करके जाएं हम अपने ताल्लुक को अल्लाह से मजबूत करेंगे, अल्लाह से मोहब्बत पैदा करेंगे, अल्लाह के जिक्र का इस्तेमाल करेंगे, इस्तग़फार की कसरत करेंगे। ये हमारे गुनाहों की एक नहूसत है, उसकी ज़ुल्मत है जो आज सवाए जमाने पे छाई हुई है। उसका इलाज ये है कि हम तौबा करें, इस्तग़फार करें, गुनाहों से बचने के लिए अज़्म करें। और वो समाज की जो खास तौर से खराबियां हैं, मैं समझता हूँ बड़े गुनाहों में हैं, उन गुनाहों से तौबा करें और सच्ची इस्लामी जिंदगी को फॉलो करने की कोशिश करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मुबारक जिंदगी जो हर एक के लिए नमूना है, वो सबसे बढ़कर हमारे लिए नमूना है और हम उसके अमीन हैं इंशाअल्लाह। अगर हम उसको नमूना बनाकर अपनी जिंदगी उसके मुताबिक बनाएंगे तो दुनिया को उससे बहुत कुछ मिलेगा। इसकी दुनिया को जरूरत है और जिसकी दुनिया प्यासी है। अल्लाह तबारक व तआला आपके जमा होने को कबूल करे, आपके आने को भी कबूल फरमाए और आपके जाने को भी कबूल फरमाए। और आप एक पैगाम लेकर जाएं और ये जलसा एक रस्मी जलसा ना हो बल्कि एक पैगाम देने वाला जलसा हो, जिंदगी में तब्दीली पैदा करने वाला, इसके अंदर एक पैगाम हो, उसको आप लेकर जाएं और उसकी रोशनी में एक नई जिंदगी का आगाज करें। और ये खास तौर से दिलवंदी शहर जो है माशाल्लाह बड़ी तादाद है यहाँ आपकी, आपके लिए बेहतरीन मौका है कि आप एक नमूने की जिंदगी अख्तियार करके अपने अखलाक को बेहतर बनाकर और ऐसा नमूना पेश कीजिए कि दुनिया वाले देखें आकर कि वहाँ के मुसलमान कैसी मोहब्बत के साथ रहते हैं, आपस में कैसे उनके अंदर कैसे रवाबित हैं, कैसे ताल्लुकात हैं, गोया के शीर व शकर है। और कोई काम भी वहाँ इस्लाम के खिलाफ नहीं, शरीयत के खिलाफ नहीं, अखलाक के खिलाफ नहीं, मोहब्बत के खिलाफ नहीं। ये इंशाअल्लाह अगर नमूना हमने अख्तियार किया तो उसका पैगाम सिर्फ इसी हद तक नहीं रहेगा, किसी शहर तक नहीं रहेगा। क्या बाइद है कि मुल्क के लिए नमूना बने। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको तौफीक दे और अल्लाह ताला इस प्रोग्राम को मुफीद बनाए, इस हाजिरी को अल्लाह खैर का जरिया बनाए। वा आखिरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।